हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। जैसे कि कल का वीडियो में मैंने दिखाया था कि हनुमान जयंती का, और हमारा ही मंदिर में आज कुछ काम आ गए हैं और हम लोग जा रहे हैं मंदिर काम करने के लिए। थोड़ा सा रिपेयर करना है, अपना मंदिर है तो अपना ही करना पड़ेगा, तो इसलिए हम लोग जा रहे हैं। देखिए ये सारा सामग्री है और ये भाई है, आगे हमारे गुरुजी हैं और हमारे हाथ में भी शस्त्र है, देख सकते हैं। और चलिए आगे मंदिर में मिलते हैं कि क्या काम है और क्या क्या नहीं, दिखाते हैं मैं आपको। गाइस थोड़ा सा ये प्लेस देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है। व्यू बोलिएगा तो व्यू भी है और अच्छा है, फ़ोटो के लिए बहुत शूट करने के लिए अच्छा है। ये सामने में आप देख सकते हैं कि हरा भरा खेत खलियान, ऐसे जगह में मैं पला बड़ा हूँ गाइस, इसीलिए मुझे घमंड नहीं है। आप देख सकते हैं ये जा रहा है मंदिर में, मंदिर जाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये डिस्पोजल भी इसमें लगा हुआ, देख सकते हैं ना। देखिए कुछ काम से हमारे गुरुजी पीछे गए थे, वो आ रहे हैं और हम लोग जा रहे हैं मंदिर की ओर और मिलते हैं। चलिए मंदिर में। और यहाँ से भी हमें कुछ सामान लेना है, इसलिए हम लोग यहाँ होल्ड किए हुए हैं। हेलो गाइस, जैसे कि देख सकते हैं हम लोग मंदिर पहुँच गए हैं। ये हमारा मंदिर है हनुमान जी का, और ये मंदिर है हमारा जगन्नाथ महाप्रभु का। और हमारा काम अब चालू हो गया। हमें ये ऊपर वाला पोल दिखता होगा, ये मेरे जहाँ हाथ जा रहा है, ये ऊपर वाला पोल में ही काम है, उसको हम लोग को थोड़ा मजबूत करना है। और आज हमारा सिविल का काम चल रहा है, ये देख सकते हैं। इसी से हमें जाम करना है वहाँ पर, ऊपर पे जाम करना है। देखिए गाइस हमारा काम अब चालू हो गया मंदिर में, और हमारा कंक्रीट और सीमेंट का काम इधर हो रहा है। और ये हमारा भाई है, इसको पानी के लिए भेज रहे, पानी लाएंगे अभी वो सामान में, अभी वो जा रहा है पानी लाने के लिए। इधर से हम लोग को चढ़ना है यहाँ से, और यहाँ पे काम है हम लोग का ऊपर पानी रोकी तो बेटा। हाँ हेलो गाइस, जैसे कि हम लोग ऊपर चढ़ गए हैं और ये हमारा काम चालू हो गया है। ये हमारा गुरुजी हमें करने नहीं दे रहा क्योंकि हमें थोड़ा प्रॉब्लम है इस कारण से। और ये देखिए हम लोग ऊपर में है अभी, ये मेन रोड है तो रेलवे ट्रैक है आगे में। ये हमारा सीलिंग है छत का ऊपर का, ये देख सकते हैं हमारा झंडा। और ये हम लोग ऊपर में देखिएगा, इस यहाँ काम चल रहा है। इधर भी सेवा है, इधर हवा खड़ा होते हैं, यहाँ हमारा पानी टंकी है, सबको पानी पीते हैं। हेलो गाइस, देख सकते हैं कि हम लोग यहाँ ये ग्रुप काट रहे हैं क्योंकि इसमें हम लोग को सीमेंटेड करना है। और ये हमारा सामग्री लग रहा है, ये ग्रुप कटा हुआ है और इसमें हम लोग को सीमेंट बालू करना का के भारी हो रहा तो ज़्यादा हिल रहा है, और ये कट रहा है, इसी से हम लोग ये सीमेंट बालू करेंगे। पाइप पीछे वैसे हम लोग कंक्रीट का काम स्टार्ट हो गया है, ये देख सकते हैं कंक्रीट का काम चालू हो गया। थोड़ा दिक्कत हो रहा, मिलते हैं आगे। आखिरकार गाइस हम लोग ये कंक्रीट कर दिए हैं, क्या कि हमारा सेट बहुत हिलता था, ये कंक्रीट किए हुए हैं। अभी देखते हैं आगे, चलिए। हाँ हेलो गाइस, ये हमारा काम तो हो गया, यहाँ पे जाम कर चुके हैं हम लोग। और ये हमारा दूसरा है, मंदिर का छत भी बहुत सारे गंदे थे तो वो गंदा भी हम लोग साफ़ कर दे रहे हैं। हम है और हमारा यहाँ गुरुजी भी है, और हम लोग साफ़ कर रहे हैं मंदिर। कहीं काफ़ी ज़्यादा यहाँ डस्ट हो गया था, जम गया था, ये जमने के कारण बारिश में। फाइनली गाइस हम लोग मंदिर का छत साफ़ कर दिए, देख सकते हैं यह छत है और 4 साल से गंदा पड़ा हुआ था, इसको हम लोग आज साफ़ किए हैं और आगे भी करते रहेंगे जब तक रहेंगे। और चलेगा इस आगे मिलते हैं। अब नीचे की ओर हम लोग उतर रहे हैं। हेलो गाइस, और ये हम लोग छत से नीचे आ गए, मतलब उतर ही रहे हैं, और नीचे भी हमारा काम है। हाँ ये देख सकते हैं, और ये हमारा साफ़ सफाई काम चल रहा है। हमारे गुरुजी झाड़ू कर रहे हैं वहाँ पे, अब हम भी चल रहे हैं। और ये हमारा भैया है, ऊपर का जो है टिप्स यही दिए थे। और चलिए आगे दिखाते हैं आपको, बने रहे वीडियो में। ये हमारा भाई है। हेलो गाइस, हम तो नीचे आ गए, अब हम लोग जा रहे हैं मंदिर के लिए ईटा लाने। और यहाँ हमें थोड़ा सा सोलिंग करके ये जगह को बड़ा करना है, ये देख सकते हैं। ये रास्ता हमें बड़ा करना है, ये सोलिंग करना है, क्योंकि यहाँ प्रसाद उरसाद चढ़ाने से थोड़ा सा दिक्कत होता है घूमने के लिए, तो ये जगह बड़ा करना है। तो हम लोग जा रहे हैं, देखिए हम लोग निकल गए हैं सारे।
और जा रहे हैं ईटा लाने के लिए। ईटा लेके आके मिलते हैं आपसे। देखिए हम लोग यहाँ से ईटा लेके जाएंगे गाइस। यहाँ से हमें मंदिर लेके जाना है। ये मेन रोड से लेके जाएंगे, ये देख सकते हैं। यहाँ से थोड़ा सीधा आगे लेके जाना है ये रोड से हमें। और ये हमारा चालू हो गया। ये हमारा एक, हेलो गाइस, देखिए हम लोग ईटा लेके आ गए और ये सोलिंग का काम हो रहा है। यहाँ ईटा बैठाया जा रहा है। और वो जो आगे में है हरा टी शर्ट में, वो मिस्त्री है और वही काम कर रहे हैं, लेकिन बहुत स्लो काम कर रहे हैं। कंप्लेन भी हो रहा है उनका। चलिए बने रहिए, आगे तक देखते हैं कैसा फिनिशिंग है इनका, फिर आगे मिलते हैं। सीढ़ी पकड़ा हुआ आदमी है, इसने हमसे बहुत काम करवाया है आज। और ये सारे हम लोग मिलके अब घर जा रहे हैं। चलिए मिलते हैं। फाइनली गाइस हमारा सारा काम ख़त्म हो गया और हम लोग जा रहे हैं घर। अब मिलते हैं आपसे। चलिए नेक्स्ट ब्लॉग पे।